निराला आर्टिकल 15 बिहार में स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, हम आए हुए हैं राजगीर जो कि इंटरनेशनल कन्वेंस हॉल है। यहाँ पे हम कुछ लोग से बातचीत करना चाहते हैं जो इस प्रकार से है। आपका शुभ नाम क्या है सर? कमलेश कुमार सोनी। आप यहाँ पे आए हैं, आने का मेन रीजन आपका क्या? कार्यकर्ता सम्मेलन था। अच्छा, कार्यकर्ता किस कौन सा आशा पार्टी का। आशा पार्टी का। इसका फुल फॉर्म क्या है? आप सबकी आवाज। आप सबकी आवाज। तो यहाँ पे आने वाले टाइम में क्या 2025 जो आ चुका है, तो इसमें क्या आपका उत्तरदायित्व है, क्या होना चाहिए? हम लोग अच्छा से अपना योगदान देंगे चुनाव में। किसका चुनना चाहते हैं किनको? आरसीपी बाबू को। आरसीपीसी क्या चीज के लिए? मुख्यमंत्री के लिए। मुख्यमंत्री के लिए। तो आप लोग ये जितने भी सारे कार्यकर्ता उन्हीं का है? सब उन्हीं का है। अच्छा, तो आपका सपना दम साकार रहेगा? पूरा रहेगा। पूरा रहेगा। आप क्या कहना चाहते हैं मैम? आपका शुभ नाम? मेरा ईसा वर्मा। अच्छा, मेरा नाम। आप मुझे ये बताइए कि सब लोग बहुत ज्यादा भीड़ यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं, अलग अलग जगह से, कहाँ कहाँ से लोग आए? सब कोई बाहर से लेकर पूरे बिहार से आए हैं, प्रदेश से आए हैं सब। अच्छा, आप हाँ। कहाँ से आए? मैं तो बारसलीगंज से आई हूँ। अच्छा, तो इस वक्त आपका आवाज जो उठ रहा है, जिस प्रकार से हम देख रहे हैं भीड़, तो इस वक्त लगता है कि चेंजिंग है। हाँ, बदलाव तो है, बदलाव होना चाहिए। बहुत जरूरी है बदलाव होना। हाँ, और ये जरूरी भी है कि बदलाव हो। अच्छा, हाँ। आपका परिचय क्या है मैम? आप भी कुछ फिलहाल अभी कुछ हैं आप? जिला अभी तो मैं जिला अध्यक्ष, व्यापार प्रकोष्ठ की अध्यक्ष बनी हूँ अभी। अच्छा, इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि सब लोग ने अपना अपना विचार रखा। आपका विचार क्या है सर, आरसीपीसी के नेता के लेकर? सर, हमारा विचार है कि हम लोग जितने भी कार्यकर्ता हैं या हम स्वर्णकार समाज से आते हैं और हम सारे समाज को मिलकर के एक विचार बना है कि हम लोग आरसीपी सर के हाथों को मजबूत करेंगे और आशा पार्टी के साथ हम लोग कदम से कदम मिलाकर चलने का काम करेंगे, जिससे हमारी पार्टी की हाथों को मजबूत बना सकें। अच्छा, तो इसमें आपको पूरे बिहार के लोग आए हुए हैं? पूरे बिहार प्रदेश से लोग आए हुए हैं, अलग अलग जगह जी से? जी, भिन्न भिन्न जिले से। यानी आप लोग का उद्देश्य है कि इस वक्त मुख्यमंत्री चेंज होना चाहिए? बिल्कुल बिल्कुल सर, हम लोग का बिल्कुल उद्देश्य है। परिवर्तन तो सर संसार का नियम है, परिवर्तन होना चाहिए। परिवर्तन नहीं होने से आज बहुत तरह के जनता के बीच परेशानी पार्टी का संगठन कब हुआ था? पार्टी का संगठन का विस्तार अभी लगभग सर 2 महीना होने वाला है, और 2 महीना में ही सर आप देख लीजिए कि ये राजगीर का पहला जो कार्यकर्ता सम्मेलन हुआ है। आप इस हुजूम से ही आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आरसीपी सर के हाथों को मजबूत करने के लिए लोग कितना उतारू हो गए हैं। तो सचमुच में तस्वीर जो हम देख रहे हैं, राजगीर जो इंटरनेशनल कन्वेंस हॉल है, जो कि यहाँ पे सब लोग ने अलग अलग जगह से, बिहार से, अलग अलग प्रदेश से लोग आए हुए हैं, और भी कुछ लोग से हम बातचीत करना चाहते हैं। आपका शुभ नाम क्या है मैम? सालू वर्मा। आप मुझे ये बताइए कि यहाँ पे आने का आपका मेन रीजन, कारण क्या है? मेरा तो कारण है कि ईसा वर्मा का सपोर्ट करना, वो जो मेरी दीदी हुई। अच्छा, वो आपका दीदी हुए हैं। अच्छा, उनको सपोर्ट आने वाला टाइम में, मतलब आपका कुछ अलग उद्देश्य है? हाँ। यानी कि मुख्यमंत्री को लेकर चुनाव में चेंजिंग होना चाहिए? हाँ, चेंजिंग तो होना चाहिए। बार बार एक ही मतलब मुख्यमंत्री बनेगा तो बदलाव होगा, तो यानी बदलाव होना चाहिए। हाँ। तो सचमुच में हम जो जगह देख रहे हैं, ये जगह जो राजगीर का है, यहाँ पे जो कि सब लोग ने अपना अपना विचार रखे हैं, और भी हम कुछ लोग से बात करना चाहते हैं। आपका शुभ नाम क्या हुआ भैया? रमेश नाम है मेरा। अच्छा, आप मुझे बताइए कि यहाँ पे आने का आपका मेन रीजन, कारण क्या है? मेन रीजन है कि मैं देख रहा था कि आरसीपी सिंह जी का पार्टी का क्या उद्देश्य है, क्या मोटिवेशन लेके आए हैं। हमें बहुत बढ़िया लगा सुन करके उनको विचारों को। अच्छा, बहुत अच्छा लगा। आपको लगता है कि आने वाले चुनाव में चेंजिंग होगा? बिल्कुल चेंजिंग हुआ सर, क्योंकि पढ़े लिखे लोग कम है इस फील्ड में। सच्चाई है, प्रैक्टिकल बात यही है। पढ़े लिखे लोग कम है? जी सर। अब सर आए हैं तो सर का सोच बहुत अच्छा है। सर की सोच के साथ हम लोग रहेंगे। पार्टी का संगठन कब हुआ था सर? अप्रोक्स जो मेरे नॉलेज में है 2 महीने पहले हुई थी। अच्छा, 2 महीना में ये काफिला जो है उन्हीं का सारा? जी सर, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया काफिला आज है। तो ये देख रहे हैं कुछ लोग खा रहे हैं, तो ये प्रोवाइड कार्यकर्ता लोग मिलकर किए हैं इसका काम को। अच्छा जी जी सर, बिल्कुल। तो सचमुच में हम जो ये जगह देख रहे हैं जो राजगीर का है, और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि सब लोग ने अपना अपना विचार रखे हैं, और इस प्रकार से जो काफिला हम देख रहे हैं, जो कि अलग अलग बिहार राज्य से विभिन्न विभिन्न जगह से आए हुए हैं, सबका सोच अलग अलग है। आप बताइए मैम, आपका शुभ नाम क्या है? पति। बताइए।
आपका शुभ नाम क्या है? उर्मिला देवी। आप क्यों आए हैं यहाँ पे राजगीर आज? राजगीर आए हैं, आशा पार्टी का मीटिंग है। अच्छा, तो आप लोग का सोच क्या है आने वाला समय में चुनाव में? चुनाव में आने वाला समय है कि जे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार रह चुके हैं, अब मुख्यमंत्री बदलना चाहिए, यानी चेंज होना चाहिए। चेंज होना पूर्ण रीति चाहिए। से। पूर्ण रीति आप कुछ क्या कहते हैं दादी? तो देखिए कुछ लोग हैं जो कि अच्छे यानी इस वक्त चेंज होना चाहिए। हाँ, चेंज होना चाहिए। आप लोग के समर्थन समर्थन है एकदम पूरा दम समर्थन। एकदम पूरा। तो यहाँ पे देखिए कुछ लोग भी है, इन लोग से भी बात करना चाहते हैं जो कि आपका शुभ नाम क्या है भैया? अमन राज। अमन दास जी। आपको यहाँ पे आने का मेन रीजन? बिहार में बदलाव। बिहार में बदलाव किनको चुनना चाहते हैं? आरसीपी सिंह। तो आपको लगता है कि आने वाले टाइम में मुख्यमंत्री बन सकते हैं? यस। अभी फिलहाल ये तो पहले भी एक तरह से मंत्री थे, लेकिन ये तो रिजाइन ऑलरेडी छोड़ चुके हैं। तो अभी ये मतलब इनका पार्टी का संगठन कब हुआ था? कब हुआ था तो ये तो डेट नहीं याद है हमको, लेकिन पार्टी बना रहे हैं और लोग जागरूक हो रहे हैं, बिहार में बदलाव चाह रहे हैं हम लोग। अच्छा, आपको लगता है कि आने वाला टाइम में बदलाव होगा? जी। अच्छा, तो सचमुच में देख रहे हैं। सर आपका शुभ नाम क्या है सर? रंजीत कुमार साहू। आपको आने का रीजन क्या है सर? राजगीर आज आए हैं सब लोग मिलकर और यहाँ पे देख रहे बहुत ज्यादा भीड़ है। आरसीपी सर जो है ना, रामचंद्र प्रसाद जो है अध्यक्ष इनका, ये एक नया बिहार बनाना चाहते हैं। ठीक है, नया बिहार के तहत हम लोग भी जो है चाहते हैं कि एक नया बिहार होना चाहिए। उनके पास उद्देश्य तो होगा। नीतीश कुमार जी 20 साल रहे हैं। रामचंद्र जी का कहना है कि 50 साल जो बिहार जो चला, 30 साल 10 मुख्यमंत्री राज किया, 20 साल में एक मुख्यमंत्री राज किया, तो विकास ज्यादा होना चाहिए। आप भी एक पढ़े लिखे इंसान है, आप भी स्टेटमेंट लेते होंगे। वो भी तो उन्हीं का भक्त है, आरसीपी भी तो उन्हीं का भक्त है। भक्त तो एक भाई होता है जो एक दूसरे का विकास करना चाहता है। गांव में भी अभी लोग तो राष्ट्रीय नेता है, तो इनको तो विकास करना होगा ना। 20 साल मुख्यमंत्री रहे, 20 साल में ये अपना कार्य को दिखाना चाहिए ना, कि नहीं दिखाना चाहिए? सो बताइए। आरसीपी सर नया जोश लेके आए हैं। इनका कहना है कि हमने 50 साल जो बिहार को दिया, यहाँ बिहार का जो जनता दिया 50 साल, उसमें 30 साल जो है 10 मुख्यमंत्री राज किया, अब 20 साल इकल्ला मुख्यमंत्री राज किया। इनका मेन उद्देश्य क्या है? मेन उद्देश्य है बिहार में जो है ना सारा संपदा है, सोना से लेकर कोयला तक से लेकर ऊर्जा, सारा ऊर्जा है बिहार में। उसको ही जो है इनकी सरकार बनने के बाद सारा बिहार वासियों को फायदा होगा। जय हिंद, जय भारत। तो सचमुच में हम ये जो देख रहे हैं जगह, सब लोग ने अपना अपना बात रखे हैं और भी कुछ लोग हैं, उन लोग से हम पूछना चाहते हैं जो इस प्रकार से है। तो सचमुच में आज भी हम जिस प्रकार से राजगीर आए हैं और भी कुछ लोग से हम बात करना चाहते हैं। आपका शुभ नाम क्या है मैम? ललिता कुमारी। आप मुझे ये बताइए, राजगीर आज आए हैं, बहुत सब लोग भी अलग अलग जगह से आए हैं, आने का तो कुछ रीजन होगा। आज अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन हॉल राजगीर में आशा पार्टी का कार्यकर्ता सम्मेलन था, उसी में हम लोग आए हैं। आशा पार्टी का प्रथम सम्मेलन था कार्यकर्ताओं का और बहुत ही अच्छा रहा और हम लोग इसमें शामिल हुए हैं। हम लोग उनकी पार्टी में हम लोग नारी शक्ति प्रकोष्ठ के बिहार शरीफ के अध्यक्ष हैं और इसमें हम बहुत आशा लेके आए हैं। इससे पहले हम किसी और पार्टी में थे, लेकिन वहाँ पे हमको वो इज्जत और सम्मान नहीं मिला जो हमको यहाँ पे मिल रहा है और हमें आशा है कि हम नारियों के प्रति सर का, आरसीपी सिंह का अच्छा सोच है और अच्छा इनके पास नॉलेज है जो कि हम लोग को बताएंगे रास्ते, और उस रास्ते पे चल के हम नारियों के लिए, महिलाओं के लिए कुछ कर पाएंगे, हम अपनी बच्चियों के लिए कुछ कर पाएंगे। हम नारियों के जो सम्मान के लिए जो हम लोग सब जगह भीख मांगते हैं, लेकिन हमको भीख यहाँ नहीं मांगना है। हम अपने ताकत से इसको सम्मानित करेंगे, हम अपने बच्चियों को आगे बढ़ाएंगे और बिहार का नाम एक गौरवशाली पृष्ठ में अंकित होगा। इस पार्टी का संगठन कब हुआ? इस पार्टी का संगठन मात्र 3 महीने पहले हुआ है और बहुत ही कम समय में और बूथ लेवल तक हमारा वो बन चुका है संगठन और बहुत ही अच्छा जा रहा है और हम लोग बहुत सारे पार्टियों से बहुत ही तेजी से इसमें सब जुड़ रहे हैं। आज भी इस प्रोग्राम में लगभग 50 लोग ये लिए हैं, आशा पार्टी में सब ज्वाइन किए हैं और लगातार ही ज्वाइन कर रहे हैं। हम लोग को तो और महिला लोग जो है दूसरे पार्टियों की कॉल कर करके कहती हैं कि मैम जोड़ दीजिए, मैम इसमें जोड़ दीजिए। मतलब दिख रहा है हम लोग को यहाँ पे कुछ आशा जो लेकर आए वो हमें लगता है कि पूरा होगा। अच्छा, तो
आरसीपी का जो पार्टी है, तो इनके पास तो एक उद्देश्य होगा इस पार्टी को संगठित करने के लिए, और आप लोग भी यहाँ पर आए हैं तो कुछ तो उद्देश्य जरूर होगा। हाँ, उद्देश्य तो है। क्या है उद्देश्य यही है, बिहार का उत्थान, बिहार का प्रोग्रेस, जो कि अभी तक जितना होना चाहिए उतना नहीं हुआ। हमारे माननीय नीतीश जी जितना 20 सालों में कर पाए वो तो कर लिए, लेकिन अब उनका रिटायरमेंट का टाइम आ गया है। हमारी जनता एक नई नीति, एक नई सरकार का मांग कर रही है, डिमांड है, और इस डिमांड को पूरा करने का पूरा क्षमता हमारे रामचंद्र बाबू में ही है, जो कि हमारे नेता हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं आशा पार्टी के। और उसी के आशा में हम लोग उनका पूरा साथ हैं और सपोर्ट में हैं, और हम लोग लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए पूरा कोशिश करेंगे और करेंगे। अच्छा, आपका क्या उद्देश्य है मैम? बस चलिए, तो सचमुच में जो हम देख रहे हैं, सब लोग ने अपना अपना अलग अलग बातचीत किए और विचार रखे। आप मुझे आपका शुभ नाम क्या है सर? डीके पाल। अच्छा, आप मुझे बताइए, आपको आने का मेन रीजन, कारण क्या है? आज राजगीर बहुत सब लोग अलग अलग जगह से, अलग अलग प्रखंड से, जिला से, प्रदेश से आए हैं, और बहुत लोग भीड़ देख रहे हैं। सब लोग अपना एंजॉय भी कर रहे हैं, और प्लस अलग अलग सबका सोच विचार है। आपका उद्देश्य क्या है? मेरा उद्देश्य यही है कि बिहार में भ्रष्टाचार जितनी चरम सीमा पर पहुंच गई है कि जो कि नीतीश कुमार जी से अब संभल नहीं रही है। बिहार जो है भ्रष्टाचारियों का अड्डा बनते जा रहा है, और दिन प्रतिदिन ऐसी कोई भी प्रतियोगी परीक्षा नहीं है जो कि पेपर लीक ना हो। बिहार सरकार जो हमारे नीतीश कुमार जी हैं, पेपर लीक के सरकार बन चुके हैं, और इन्हीं के मिली भगत के कारण जो है बीपीएससी जो है भ्रष्टाचारियों का अड्डा होते जा रहा है। और फुली यहाँ पास बीपीएससी में जितने सारे अधिकारी, अध्यक्ष महोदय जितने हैं, सब भ्रष्टाचार और करप्ट हो गए हैं, जो कि जेन्युइन कैंडिडेट को जीते जी दफन कर दे रहे हैं, और जो पैरवी कार से आ रहे हैं वही सब आने की उन लोग का रिजल्ट हो रहा है। आज सेटिंग की सीमा इतनी चरम सीमा पर पहुंच गई है कि आज डीएसपी की पोस्ट, एसडीएम की पोस्ट, ये सब खुलेआम 80 लाख 90 लाख रुपया में बंटवाए जा रहे हैं। कैसी इस चीज को इम्प्रूव कर सकते हैं? इस प्रूफ को करने के लिए आप जो है बीपीएससी बोर्ड में सीबीआई की जांच करवा कर पूछिए, जो कि 70 बीपीएससी का पेपर लीक हुआ है, उसमें हजारों कैंडिडेट्स जो है मर रहे हैं और दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। क्या ये बिहार की सरकार है जिसपे युवाओं पे लाठियां चार्ज करती जा रही है? इतनी ठंड भरी रात में उन पे कैनल का बौछार किया जा रहा है, जो कि शांतिपूर्ण स्थल पे अपना धरना दे रहे हैं। क्या अपना हक मांगना कानूनन अपराध है? अगर अपराध होता तो हम लोग को जेल की फांसी दे दीजिए। आज भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद जैसे नौजवान नहीं रहते तो हमारा देश आजाद नहीं होता। और उसी तरह हमारा बिहार जो है अंग्रेजों के जैसे गुलामी से गुजर रहा था देश हमारा भारत, उसी तरह आज बिहार भी गुलामी की ओर झुक रहा है और उसमें अंदर दबोचे जा रहा है। ये अंग्रेजी शासन से भी बहुत खराब सरकार बैठ गई है। यानी आपके कहने का मतलब है कि संविधान के विरुद्ध नीतीश कुमार संविधान के विरुद्ध संवैधानिक पद पर बैठे हुए ये सारे नेताओं और राजनेताओं का ये काम है, और अपने अपने एसी में बैठकर ये ट्वीट खेलते हैं। कोई भी चीज, क्या स्टूडेंट पढ़ाई करे या ट्यूटर हैंडल करे? आपने गया में का सेंटर जो है एक दिन पहले नवादा चेंज कर रहे हैं। आखिर क्या रीजन है कि आप जो है गया की नवादा सेंटर को चेंज किया? आपने पटना के बापू शिक्षागार में इतनी सारी सुविधाएं होते हुए भी आपका पूरा कांड हो गया। ये पटना में हुआ है, कैसे हो गया पटना में? आपको लगता है कि इस वक्त बदलाव होगा? इस बार पूरा बदलाव होगा, जन सैलाब जुटेगा, और जब युवाओं का खून गर्म हो जाएगा तो पुलिस और प्रशासन की लाठियां कमजोर हो जाएगी। आपको क्या लगता है? से बोलना चाहते हैं हम। महिलाएं लोग तो नीतीश कुमार के सपोर्ट करते हैं, महिलाएं लोग नीतीश सरकार का सपोर्ट कर रहे हैं, इसीलिए तो आज शोषण का शिकार हो रहा है। बाहर में पूरी चुन कर देख लीजिए, कोई भी महिला सुरक्षित ही नजर आ रही है। बात तो सही बोल रहे हैं। सीआरपीएफ के जवान के पिछले दिन हम गए हुए थे नवादा छोटी पाली, वहां भी एक बेटी का किडनैप किया गया, और आज मुझे मैसेज मिला कि वो नाली के नीचे
उसको 15-20 दिन तो उसी से आप सोच सकते हैं कि हमारी सरकार कहाँ पर खोई हुई है। हमारी सरकार तो लग रही है कि गांजा फूंक कर चला रही है चिलम। कौन गांजा पीते हैं? अरे देख ना रहे सब तो गांजे या दारू बिक रहा है जी। बिहार दारू तो बंद दारू तो बंद हो चुका है। बिहार में नाम का दारू बंद हो गया है। आज जाकर देखिए पुलिस लाइनों में छापा मारिए, आप हर बैरक में पकड़िए। जितना आप इधर नहीं पकड़ पाइएगा उतना पुलिस बैरक में आपको भ्रष्टाचार मिलेगा, दारू का बोतल मिलेगा। यानी 100% नीतीश कुमार बहुत गलत कर रहे हैं। बहुत गलत कर रहे हैं नीतीश कुमार। नीतीश कुमार इतना गलत कर रहे हैं कि नौजवानों के शक्ति को कुचल रहे हैं। अगर इस प्रकार से कर रहे हैं तो आने वाले चुनाव में जब तबादला होगा तो जेल भी जा सकते हैं। आने वाले समय अब दूर नहीं है। बैक टू पवेलियन, ये नीतीश कुमार जी का अब अंतिम यात्रा होगा। तो सचमुच में इस प्रकार से हम जो बात किए कुछ लोग के से, और सचमुच में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा और सब लोग ने अपना अपना विचारधारा रखे। और ये तो आशा पार्टी का संगठन हुआ तो कहीं न कहीं बहुत कम समय में 3 महीना के अंदर में इतना जो काफिला भीड़ जो हम देखे हैं, ये जो बिहार राज्य से अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से अलग अलग जिला से लोग आए हुए हैं, तो कहीं न कहीं कुछ तो इसके पीछे राज है। तो मैं कहना चाहता हूं कि मेरे प्रियो, आप इस वीडियो को अच्छी तरह से देखिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, आपके हाथ में है।